प्रकाश कोमरे के खेत में बोर्डलिंग का कार्य चल रहा है। इसमें जस्ट पहले पानी जांच किया था, उसका वीडियो नहीं है लेकिन बोर खुदाई का वीडियो है। एक बार डोकला में फिर से बोर्डलिंग का कार्य चालू है। प्रकाश कोमरे जी के खेत में पानी अच्छा आया है, ड्रेसिंग लग चुका है। दो धार का क्रॉसिंग का पॉइंट है। इसके जस्ट पहले एक हो रहा था, शायद के कारण वो बहुत बड़ी आने में उठने से मना कर दिया। तो जस्ट दूसरा पॉइंट के लिए मुझे बुलाया और मैंने पॉइंट लिखा है इस पॉइंट।